दोस्तों एक गरीब बूढ़ा आदमी पतले बांस को इतने बड़े हथियार से काटकर उसे बबल बना लेता है, लेकिन इसके बनाए हुए बबल से बुलबुले नहीं निकलता है। तभी एक और बूढ़ा आदमी बढ़िया वाला बबल लेकर आता है और उसे दिखाकर बुलबुले उड़ाने लग जाता है। जब गरीब बूढ़ा आदमी इसके बबल को लेता है तो इसे छीन लेता है और उसे भला बुरा कहकर वहाँ से चला जाता है। तभी इसका बेटा देख लेता है और उसे कतई बुरा लगता है। ऐसे में वो एक लकड़ी का टुकड़ा लेता है और उस पर मस्त आरी चलाते हुए कलाकारी करना शुरू कर देता है। दोस्तों ये लड़का अपने पिता के लिए कुछ तो कमाल करके देने वाला है। इसमें बड़ी ही सावधानी से इलेक्ट्रिक चीजें और पंखी लगाता है और अपने कलाकारी का अंजाम देता है। दोस्तों अगर आप भी अपनी माँ से सच्चा प्यार करते हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। आपको एक लाइक ही तो करना है, तो कंजूसी मत कीजिए, फटाफट लाइक कीजिए। दोस्तों एक बंदे ने तो सच में अपने पिता के लिए एक इलेक्ट्रिक बबल बनाकर दे देता है, जिसके बाद खुश होकर बुलबुले उड़ाने लगता है।